हेलो फ्रेंड, जैसा कि आप देख रहे हैं राजा जी की हवेली। हमने इसका नाम तो सुना था, लेकिन हमने सोचा क्यों ना यहाँ का खाना ट्राई किया जाए कि यहाँ का खाना कैसा है और ये अंदर से कैसा है। तो बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट थी और हम यहाँ पर आए थे क्रिसमस पर। यहाँ पे बहुत अच्छे से डेकोरेशन की थी। यहाँ पे सेंटा क्लॉज बनाया गया था, क्रिसमस ट्री थे और अंदर हम गए थे जहाँ गेम्स जोन है। वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के यहाँ पे गेम्स थे। यहाँ पे मिक्की और पांडा हमें मिले, जो बहुत ज़्यादा डांस करके हमें इंटरटेन कर रहे थे। हमें खूब मज़ा आया उन्हें देखते हुए। वो बहुत सुंदर डांस कर रहे थे और हमने खूब इंजॉय किया। फाइनली फिर हम बाहर गए, बाहर देखा हमने बच्चों के बहुत सारे यहाँ पे गेम्स हैं। बाहर आपको आउटसाइड अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे ट्रेन है जहाँ पे बच्चे खूब इंजॉय कर सकते हैं। बट फिर फाइनली हम अंदर आए, अंदर हमने एंटर किया राजा जी की हवेली के अंदर। तो वहाँ पे हमने देखा कितना सुंदर इन्होंने डेकोरेट किया हुआ है। इतना सुंदर था ना, जस्ट लुकिंग लाइक अ वाव, सो ब्यूटीफुल। फिर हमने डिनर ऑर्डर किया। सबसे पहले हमने ग्रीन सैलड ऑर्डर किया। आप जैसे देख सकते हैं ग्रीन सैलड, हमें इतनी ज़्यादा भूख थी कि हमने इसमें से ग्रीन सैलड, जब तक हमारा ऑर्डर नहीं आ रहा था हमने ग्रीन सैलड खाना शुरू कर दिया। फिर हमने ऑर्डर किया पालक मशरूम, सॉरी पनीर मशरूम एंड तंदूरी रोटी। लास्ट में फिर हमने चाय पी। बिना चाय के तो हमारा खाना डाइजेस्ट होता ही नहीं। फिर हमने खूब मस्ती करी यहाँ पे, जैसे आप देख रहे हैं। हमने खूब इंजॉय किया यहाँ पे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको सब्सक्राइब और लाइक करें। थैंक यू।